जी दोस्तों, मैं आपका प्यारा दोस्त वज़ीर ख़ान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वज़ीर ख़ान 88। तमाम वीडियो देखने वाले दोस्तों को खुशामदीद। वज़ीर ख़ान 88 यूट्यूब चैनल पे माशाल्लाह दोस्तों, आज अपने दोस्तों के साथ हम मिठाई खा रहे हैं। बड़ी खुशी है दोस्तों, क्योंकि हमने कबूतर ख़रीदे हैं और प्यारे दोस्त ने कबूतर ख़रीदे हैं। बड़े प्यारे कबूतर हैं, वो भी देखें दोस्तों, पूरी वीडियो में देखें। सेटअप प्यारा सा देखें। दो कलर के दो रंगे कबूतर ख़रीदे हैं दोस्तों, बड़े महंगे कबूतर ख़रीदे हैं। पूरी डिटेल आपको देंगे इस वीडियो में। अब न्यू कबूतरों का सेटअप आपने देखना है। अब चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ, टाइम ज़ाया ना करें। माशाल्लाह दोस्तों, उम्मीद करें ना तमाम मेरे दोस्त देखने वाले बाखैरियत होंगे। अल्लाह पाक तमाम दोस्तों को अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। माशाल्लाह दोस्तों, जो आज मेरे प्यारे भाई ने कबूतर ख़रीदे हैं, बड़े खूबसूरत कबूतर हैं। और दोस्तों, आप कबूतर देखोगे तो आपको यकीन मानना कि मज़ा आएगा। और कबूतर भी तकरीबन चौथे ज़िले से ख़रीदे हैं और कबूतर भी बड़े खूबसूरत थे। माशाल्लाह दोस्तों, वीडियो स्किप नहीं करनी, वीडियो पूरी देखनी है ताकि आपको देखने में मज़ा आए। माशाल्लाह प्यारे कबूतर हैं दोस्तों, और उसमें हर वैरायटी का कबूतर मौजूद है। 3 कबूतर ख़रीदे हैं दोस्तों, पूरी टुकड़ी से हमने 3 कबूतर अपनी मर्ज़ी से उठा लिए। तकरीबन टुकड़ी थी दोस्तों, काफ़ी कबूतर थे उसमें, 200 के करीब कबूतर थे। उस पूरी टुकड़ी में से 30 कबूतर हमने ख़रीदे हैं और आप देखेंगे वो 30 कबूतर, तो दोस्तों आपको पता चलेगा कि वज़ीर भाई वाकई आपने खूबसूरत कबूतर ख़रीदे हैं। वाकई आपके दोस्त ने बड़े प्यारे कबूतर ख़रीदे हैं दोस्तों। चलो दोस्तों, आपको वो टुकड़ी भी दिखाते हैं जिस टुकड़ी से हमने कबूतर ख़रीदे। वो दोस्त भी बताते हैं जिसने ख़रीदे हैं, और कबूतरों की कीमत भी बताते हैं आपको कितने के ख़रीदे हैं। माशाल्लाह दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक बड़ा प्यारे कबूतर हैं। आपने लाजमी दोस्तों पूरी वीडियो देखनी है, स्किप नहीं करनी, ताकि आपको वीडियो देखने में मज़ा हो और कबूतर देखने में मज़ा हो। दोस्तों, ये छोटे से क्लिप आपको इसलिए डाल रहे हैं कि ताकि आपको इस वीडियो में समझा सकें, और दोस्तों वीडियो देखोगे तो आपको मज़ा आएगा। जी दोस्तों, दूसरी बात तो ये है, इस वीडियो में सेटअप भी है मेरे प्यारे भाई का। वो दूसरे भाई हैं जिसका सेटअप है, उसमें चिड़े कबूतर हैं, टोटल के टोटल सोन चिड़े कबूतरों का सेटअप है, वो आपने लाजमी देखने हैं। इस वीडियो में आपको आज 2 टुकड़ियों के शौक़ होंगे। एक तो चिड़े कबूतरों का शौक़ होगा, दूसरा दोस्तों आप शौक़ देखेंगे 2 रंगे कबूतरों का, 2 कलर के कबूतरों का, जिससे हमने कबूतर ख़रीदे। चलो जी दोस्तों, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। अब आपको दिखाते हैं वो टुकड़ी जिसमें से हमने कबूतर ख़रीदे, 30 कबूतर लिए। जी संगात, ये टुकड़ी है दोस्तों जिससे हमने कबूतर ख़रीदे, बड़े प्यारे कबूतर ख़रीदे, खूबसूरत कबूतर इस टुकड़ी में से ख़रीदे। और आप देखेंगे ये कौन से कबूतर हैं और कौन से इलाके के कबूतर हैं, आपने लाजमी देखने हैं दोस्तों। आप ये भी देखें इस कबूतरों में से कौन कौन से कबूतर हमने चुने, अपनी मर्ज़ी के साथ कबूतर चुने दोस्तों। ये कबूतर हैं बहावलपुर की नगरी, ज़िला बहावलपुर के। जी दोस्तों, प्यारे कबूतर हैं ज़िला बहावलपुर के। माशाल्लाह दोस्तों, प्यारा शौक़ था मेरे प्यारे भाई का। चलो आपको बताते हैं ये कबूतर किसके थे। ये कबूतर थे दोस्तों प्यारा दोस्त सिजाद ख़ान के कबूतर थे दोस्तों, ज़िला बहावलपुर से कबूतर थे, बड़े खूबसूरत कबूतर, और उनका प्यारा शौक़ था दोस्तों। वीआईपी कबूतर है माशाल्लाह। जब हमने कबूतर ये देखे तो 3 बार गए थे दोस्तों, उसने नहीं बेचे। तकरीबन चौथी बार गए तो कबूतर हमें मिले। इन कबूतरों में से 3 कबूतर ऐसे भी हैं जिस कबूतरों का हमने 3 कबूतरों का 1 लाख लगाया, फिर भी उसने नहीं दिए। अब दोस्तों आपको बताएं कि इस कबूतरों में से 30 कबूतर हमने 4 लाख के लिए, और किस भाई ने लिए वो भी आपको बताएंगे दोस्तों इस पूरी वीडियो में। और ये पहले शौक़ देखें, फिर आपको बताते हैं ये किस भाई ने कबूतर ख़रीदे हैं। ये भी हमारे ग्रुप के कबूतर ख़रीदे हैं, जेरे दोस्त ने ख़रीदे हैं माशाल्लाह। उसने बड़ा प्यारा शौक़ किया हुआ। पहले वाले भी कबूतर उसके बड़े खूबसूरत हैं। अब दोस्तों ये कबूतर अपने कबूतरों में डालकर और कबूतर खूबसूरत हो गए माशाल्लाह दोस्तों। इंशाल्लाह मैं पूरी वीडियो आपको दिखाऊंगा, अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करूंगा अपने ग्रुप के कबूतरों की, ताकि ये कबूतर उसमें मिक्स होंगे। फिर आप देखेंगे टुकड़ी आपको कैसे लगी, और ये बताना कि वाकई कबूतर खूबसूरत हुए कि नहीं हुए माशाल्लाह दोस्तों। वैसे तो हमारे ग्रुप के टोटल कबूतर खूबसूरत हैं, लेकिन जो एक कबूतर थे ये बड़े खूबसूरत कबूतर हैं माशाल्लाह दोस्तों। प्यारे पिजन, प्यारे खूबसूरत कबूतर हैं। जी दोस्तों, ये कबूतर हैं उस टुकड़ी में से हमने ख़रीदे, और ख़रीदने वाला कौन है, मेरा प्यारा भाई अल्लाह रिता शाह साहब, और दोस्तों दूसरा उसका साथी
सेठ अब्बास खां, इन दोनों ने दोस्तों कबूतर ख़रीदे हैं। कुछ कबूतर इसमें नहीं हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। लेकिन ये कबूतर देखें, बड़े खूबसूरत कबूतर हैं, प्यारे कबूतर हैं। आपने दोस्तों लाजमी देखना है। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल घंटे को दबाएं ताकि न्यू वीडियो आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों माशाल्लाह ये कबूतर देखें, 40,000 का एक कबूतर है, जो डबल कलर का कबूतर आपने देखा। टोटल कबूतर डबल कलर के हैं दोस्तों, पीले जोगी, रत्ते जोगी। ये देखें दो रंगा कबूतर, माशाल्लाह प्यारा पिजन, प्यारा खूबसूरत कबूतर है। ये पिशोरी सा बना हुआ खूबसूरत कबूतर है। ये भी देखें दोस्तों मैना कबूतर बना हुआ है। पीले जोगी पटेज कबूतर हैं, पमोज कबूतर हैं, वीआईपी कबूतर हैं। दोस्तों आप देखेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा। आज यकीन मानो कि आज ने आपने वीडियो स्किप नहीं करनी। इस वीडियो में आपको मिलेंगे खूबसूरत कबूतर, लाजमी आपने देखने हैं दोस्तों, क्योंकि आपके लिए मैं वीडियो बनाता हूँ, मज़े से वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, दिलचस्पी से वीडियो बनाता हूँ, ताकि मेरे प्यारे भाई प्यारा सा शौक़ कर सकें और अच्छे तरीके से कबूतर देख सकें दोस्तों। माशाल्लाह दोस्तों प्यारे पिजन है। इस कबूतरों को हमने अपने प्यारे दोस्त अलाडी शाह साहब के खोखे में डाल दिए हैं। अब कबूतर लेके आ गए, अभी 2 कलर का है जी दोस्तों। वो शौक़ तो आपने देखा होगा, मज़ीद इंशाल्लाह मैं अपने प्यारे भाइयों को प्यारा शौक़ दिखाऊंगा। अब आते हैं दोस्तों मेरा प्यारा भाई इमरान खान खोसा शाह सदरुद्दीन से, उसने प्यारा शौक़ किया हुआ है। ये मेरा भाई ज़ुबैर खान खोसा, अब इनके सेटअप पे मैं मौजूद हाँ दोस्तों। इमरान खान खोसे के सेटअप पे मौजूद हैं। ये मेरा प्यारा दोस्त रहमत खान ज़हूर खान, और ये मेरा प्यारा दोस्त उमैर खान। ये जो बैठा हुआ है इमरान भाई, उमैर खान के नज़दीक जो बैठा हुआ है इमरान भाई, अल्लाह पाक इनका शौक़ बहाल करे और इनका शौक़ इनके नसीब करे। दोस्तों वीआईपी कबूतर रखे हुए हैं। इनका सेटअप है दोस्तों चीड़े कबूतर, हर वैरायटी का चीड़ा इसमें मौजूद है। आपने लाजमी देखने दोस्तों, तो आपको पता चलेगा कैसे चिड़े हैं। माशाल्लाह ये जोट देखें दोस्तों, उमैर भाई दिखा रहा है। और तीसरा कबूतर भी आपको दिखाएंगे दोस्तों, वो भी खूबसूरत कबूतर है। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह सेटअप, बड़ा प्यारा सेटअप है, अल्लाह पाक भाई दे नसीब करे। ये देखें चीड़ा कबूतर। अगर किसी दोस्त को ज़रूरत हो तो रब्ता करें, इंशाल्लाह ये चिड़े कबूतर हम अपने प्यारे भाई से लेके आपको देंगे। बड़े महंगे कबूतर हैं दोस्तों, ये ना सोचना कि सस्ते मिलेंगे। ये तो वो बहुत काफ़ी पैसे भर के आया इमरान भाई, ज़बरदस्त कबूतर हैं दोस्तों। इमरान भाई ने 3 कबूतर ख़रीदे हैं 80,000 के। किसी दोस्त के पास गया, इमरान भाई को कबूतर वहाँ पसंद आ गए, 3 कबूतर 80,000 के लिए चिड़े, बड़े वीआईपी कबूतर हैं दोस्तों। वो भी आपको दिखाते हैं इस वीडियो में। माशाल्लाह इसका सेटअप बड़ा खूबसूरत प्यारा सेटअप है, अल्लाह पाक मेरे प्यारे भाई दे नसीब करे। और आज दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद ये था कि चलो मैं अपने प्यारे भाइयों की मुलाकात भी आपसे कराऊं और इनका सेटअप भी आपको दिखाऊं। वीआईपी सेटअप है दोस्तों, लाजमी देखना। हमारे यूट्यूब चैनल वज़ीर खान 88 को सपोर्ट करना, ताकि मज़ीद न्यू वीडियो आप तक पहुंचती रहे दोस्तों। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल घंटे को दबाएं, ताकि मज़ीद मैं प्यारे भाइयों को प्यारा शौक़ दिखा सकूं। दोस्तों सीज़न की एंड हो गई है, सीज़न ख़त्म हो गया, लड़ान तो नहीं है। चलो आपको अपने इलाके का शौक़ दिखाऊं, अपने दोस्तों का आपको शौक़ दिखाऊं, ताकि आपको पता चले हमारे प्यारे भाई कैसा शौक़ कर रहे हैं। ये दोस्तों आपको ना दिखाते तो ये कबूतर आपको समझ में ना आते कि किसने किस तरीके का शौक़ किया हुआ है। ये देखें दोस्तों मेरा इमरान भाई प्यारा भाई, अल्लाह पाक इनके नसीब करे। ये खूबसूरत कबूतर रखे हुए हैं इसने, बड़े प्यारे कबूतर रखे हुए हैं दोस्तों। ये देखें, ये भी कबूतर जो 3 लिए 80,000 में था। और दूसरा कबूतर देखते हैं वो कौन सा है। ये कबूतर भी 80,000 में था तकरीबन। इमरान भाई ने मुझे कबूतर तो दिखाए, हाँ ये 3 कबूतर हैं, ये 2-3 ये कबूतर हैं। ये देखें दोस्तों, ये देखें पीला चीड़ा, बड़ा वीआईपी पीला चीड़ा है दोस्तों। और दूसरी साइड वाला कबूतर देखें दोस्तों। और माशाल्लाह इसके पास खूबसूरत कबूतर हैं, बड़ा इनका सेटअप है दोस्तों। अगर किसी दोस्त ने विज़िट करना हो तो आएँ, इमरान भाई के कबूतरों का शौक़ करें, लेकिन आपको मज़ा आएगा। इमरान भाई पाकिस्तान में कम दिन लगाएगा, फिर जाएगा अपने कारोबार के लिए सऊदी अरब में। ये उसका शौक़ है दोस्तों।
जब पाकिस्तान आता है तो अपने कबूतरों को देखता है, फिर सऊदी अरब में चला जाता है दोस्तों। माशाल्लाह खूबसूरत कबूतर हैं, ये देखें। हर वैरायटी का चिड़ा मौजूद है दोस्तों। आप देख रहे हैं, ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत कबूतर। जी दोस्तों, इसका ये सेटअप था जो मैं आपको दिखाया दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल वज़ीर खान 88 की सपोर्ट करें, क्योंकि दोस्तों मेरा चैनल नहीं, सब दोस्तों का चैनल है, सब शौकीन भाइयों का चैनल है। सब्सक्राइब करना, इसकी सपोर्ट करना, इसको लाइक शेयर करना आपकी मर्ज़ी है दोस्तों। जो हमारा काम था वो ये था, जो मैंने आपको कबूतर भी दिखाया, अपने दोस्तों से मुलाकात भी कराई। ये चिड़ा कबूतर देखें दोस्तों, बड़ा वीआईपी कबूतर है माशाल्लाह। जितना कबूतर आप देख रहे हैं, बड़ा खूबसूरत कबूतर है ये। जितने कबूतर भी आपने देखे हैं माशाल्लाह, ये बड़ा खूबसूरत कबूतर है। पूछ तो ये ब्लैक कर देगा अपनी मर्ज़ी से। जब ये कुरीस खाएगा, इसका जो पूँछ है वो ब्लैक हो जाएगा। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह, ये बग़ैर चोटी के चिड़ा है, और चोटी वाले चिड़े हैं ये खसरे कबूतर हम बोलते हैं इसको। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह, प्यारे कबूतर हैं। अल्लाह पाक मेरे प्यारे भाई के नसीब करे, और मेरे प्यारे भाई के नसीब करे। और ये जो दोस्तों ब्रीड वाले कबूतर हैं, इमरान भाई ने ब्रीड करानी है, ये वो कबूतर हैं। देखें दोस्तों, हमारा यूट्यूब चैनल के आपने लाजमी सपोर्ट करनी है दोस्तों। बार बार हमारी यही रिक्वेस्ट है कि मेरे प्यारे भाई